નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારે યુટ્યુબ ચેનલ સંજય પટેલ માં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયો ની અંદર આપણે ધોરણ પાંચ વિષય છે હિન્દી જેનો પાઠ ચાર જેનું નામ છે સોચ અપની અપની ના સ્વ અધ્યયન પોથી કે જે ભાગ બે ની અંદર આ પાઠ આવેલો છે તેના સોલ્યુશન વિશે જોવાના છીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય

विषय पसंद करसो એટલે પાઠ બતાવશે જેમાં તમે વિડિયો ઉપર ક્લિક કરશો તો તમને વિડિયો જોવા મળશે અને પીડીએફ ઉપર ક્લિક કરશો તો તમને પીડીએફ જોવા મળશે તો एकदम ફ્રી માં તમે પીડીએફ પણ જોઈ શકશો આશા રાખું છું અમારી એપ્લિકેશન આપ સૌને ગમશે જરૂર ડાઉનલોડ કરજો વિદ્યાર્થી મિત્રો તો ચાલો મિત્રો હવે આપણે શરૂ કરીએ પાઠ ચોથો સોચ apni apni પ્રશ્ન એક મજાના ગામડાનું દ્રશ્ય આપેલું છે તે દ્રશ્ય જોઈ અને આપણે પ્રશ્નો આપેલા છે તે પ્રશ્નોમાં સાચો વિકલ્પ હોય તે સાચા વિકલ્પની સામે ખરાની નિશાની કરવાની છે તો ચિત્ર તમે જોઈ શકો છો આ ચિત્રના આધારે अपने प्रश्नों जवाबो लिखवाइ पहला प्रश्न किस समय का चित्र है उत्तर होगा सुबह का दूसरा प्रश्न नारियल के कितने पेड़ है तो चित्र में हमने देखा कि नारियल के दो पेड़ है तीसरा चरवाहे के हाथ में क्या है तो चरवाहे के हाथ में लाठी यानी कि लकड़ी है चौथा चरवाहे के बिल्कुल नजदीक में कौन है तो चरवाहे के बिल्कुल नजदीक में कुत्ता है पांचवा लड़कियां क्या कर रही है तो लड़कियां तितली के पीछे दौड़ रही है छठा चरवाहा क्या कर रहा है तो चरवाहा गाय चरा रहा है सातवा प्रश्न सूरज निकलने पर पक्षी क्या कर रहे हैं तो सूरज निकलने पर पक्षी उड़ रहे हैं प्रश्न दो अपनी पाठशाला के बारे में दस बारह वाक्य लिखिए तो विद्यार्थी मित्रों यहां पर हमने जो लिखा है वह नमूने के तौर पर लिखा गया है आपकी पाठशाला में यह सब भी होगा ही और इसके अलावा जो कुछ भी है वह भी आप लिख सकते हैं यहाँ पर जो पाठशाला में हो सकता है या होता है वह मैंने नमूने के तौर पर लिखा है आप अपनी पाठशाला को ध्यान में रखकर इस प्रश्न का उत्तर भी लिख सकते हैं जैसे कि मेरी पाठशाला का नाम सरस्वती विद्यालय है मेरी पाठशाला में कक्षा एक से आठवीं तक के बच्चे पढ़ने आते हैं पाठशाला गांव के एकदम नजदीक है मेरी पाठशाला बहुत स्वच्छ और सुंदर है पाठशाला में दस कमरे हैं। एक बहुत बड़ा खेल का मैदान है जहां हम खेल खेलते हैं मेरी पाठशाला में बहुत सारे बच्चे पढ़ने आते हैं पाठशाला में एक सुंदर बगीचा है जहां हम नाश्ता करने बैठते हैं। हमारे शिक्षक सबको प्यार से पढ़ाते हैं मुझे मेरी पाठशाला बहुत ही अच्छी लगती है तो इस प्रकार बच्चों आपको अपनी पाठशाला के बारे में भी आप लिख सकते हैं यहाँ पर जो लिखा है वह नमूने के तौर पर दिया गया है चलिए अगला प्रश्न देखते हैं प्रश्न तीन नीचे दिए गए चित्र के आधार पर पांच सात वाक्य लिखिए तो यहाँ पर एक बगीचे का चित्र दिया गया है चलिए हम उसके आधार पर वाक्य लिखते हैं जिसमें चित्र में पेड़ और पौधे दिखाई दे रहे हैं जमीन पर हरी घास दिखाई दे रही है चित्र में तीन पहाड़ दिखाई दे रहे हैं ऊपर खुला आसमान दिखाई दे रहा है एक फिसलन पट्टी है जिस पर एक लड़की फिसल रही है एक लड़का बहुत ही खुश हो रहा है यह चित्र एक बगीचे का चित्र है बच्चे खेल रहे हैं इस प्रकार चित्र का वर्णन हम लिख देंगे अगला प्रश्न चित्रों के आधार पर विकल्प को पसंद कर कहानी पूर्ण कीजिए तो यहां पर हमें बिल्ली और बंदर यह कहानी दी गई है कि जिसमें कहानी तो आपने सुनी ही होगी तो चलिए जो विकल्प है वह हम देखते हैं जिसमें एक बार की बात है दो बिल्लियां थी एक सफेद एक काली दोनों को भूख लगी उन्हें एक रोटी मिली वे एक रोटी के लिए जगड़ने लगी इतने में एक बंदर आया वह तराजू लाया उसने रोटी के दो टुकड़े किए उसने टुकड़े तराजू में रख दिए तराजू का एक पलड़ा भारी था तो दूसरा हल्का उसने भारी पलड़े के टुकड़े में से थोड़ा सा टुकड़ा तोड़कर खा लिया इस तरह उसने सारी रोटी खा ली दोनों बिल्लियों को बहुत पछतावा हुआ तो बच्चों आप यह कहानी तो जानते ही होंगे जिसमें बिल्ली रोटी के लिए झगड़ती है और बंदर तराजू में तोल-तोल कर सारी रोटी खा जाता है और दोनों बिल्लियां पछताती है बाद में उन्हें लगता है कि हमने यदि बांटकर रोटी खा ली होती तो हमें रोटी खाने को मिलती बंदर वह न खा जाता इस प्रकार यह कहानी हम पूरी कर देंगे इस प्रकार कीजिए इतना कीजिए कि चित्रों के आधार पर कहानी संग्रह तैयार कीजिए तो बच्चों आपको कहीं से भी चित्र वार्ता मिलती है तो उस वार्ता को

મળશે જે એકદમ ફ્રી છે કોઈ પણ પ્રકારના ચાર્જ વગર તમે દરેક પાઠના વિડીયો અને પીડીએફ જોઈ શકશો તો જરૂરથી ડાઉનલોડ કરજો ફરી મળીશું આપણે નવા પાઠ સાથે ત્યાં સુધી આવજો